Hi friends, welcome to all of you once again in my this channel. Today is our one important topic. Before that also I made the videos on the same topic, but that something as a problem students reported to me that it is not very good to look at and having the lower quality. So I wanted to make this revised once again and added some more points in that videos and made clarified with this videos, and that has a ratio problem also. So today's our most important topic is a figure of speech, which is very important for the 10th standard SSC or HSC exams, and most of the examinations these questions are asked into the examination, and most of the students are facing the problem about the figure of speech because it is not very easiest one to understand. Before first this we are not learning from the childhood or the lower classes, so in the 9th and 10th standard or 11th 12th we are getting a little bit problem to identify the sentence and identify the figure of speech from the particular poetic lines. Especially figure of speech is what and how to use it and how they can be identified through the examples. And remember one thing again, already I told you that within one or two lines, one line, there are more than two figure of speech can be there always. So this is not a possibility that one figure of speech will be always there. So there is a possibility to be having the more than one figure of speech in the same content, in the same line. So let's start today's videos. That welcome to all of you once again in my this one channel. That is very important to you, and I hope you will continue this video up to the end and you will listen it. Definitely it will be finest to you, and take out the notes. First important thing, you have to take the notes in your own. That it will be very easy to understand you. So if you are not subscribed this channel, if you are new on the channel, then please subscribe it and like the video. And press the bell icon that you can get the notifications, update the notifications in your YouTube channel directly. So first we have to understand what is the figure of speech. Figure of speech is one that is a literary device which used to ornamentate the language. It changed the ordinary language into the literary one. Regularly we are talking all the many things. In fact, we are using the figure of speech in our talking every day. But the problem is that we don't understand, we don't identify that I am using this type of figure of speech in this sentence. That we are unable to understand, we are completely unaware about it. That is the problem. So we have to understand what figure of speech is explained through this one sentence. In that one sentence we have identified very easily if you know the meaning of the figure of speech. If you know the particular name, particular identified name in your mother tongue, definitely it will be easy for you. So it's very important to know the Hindi name or the your mother tongue name, that figure of speech, what called in your tongue. That's very important. So socially the poets use this, especially the poets use this device to make their language more beautiful. Poets are using in their poetic lines, and that's a very figurative one. Therefore it's very important to know that figure of speech are used into the poetic lines. That's the first and important identification of the figure of speeches. Early language, every language has its own figure of speech. Her language ka apna ek figure of speech hota hai aur wo use kiya jata hai by the poets and the poet writers. Even aisa nahi hai ki this only can be poet can use them only, but the writers also you have to use in their language because they want to express the language, ordinary language ko thoda special language banane ke liye they have to use such type of figure of speeches. It's very important. In general also we consciously or unconsciously in our daily routine we use them. Consciously unconsciously hum usse use kiye jate hain aur kuch seekhte hain, kuch अचानक से आ जाते हैं जिसमें आइडियम्स होती है, फ्रेजेस होती है. दिस ऑल थिंग्स आर कंटेन द फिगर ऑफ स्पीचेस, एंड इट्स वेरी इजी टू अंडरस्टैंड बाय द एनीवन. ट्राई टू अंडरस्टैंड इफ वी आर ट्राइंग टू. और ऐसी कोई चीज़ नहीं दुनिया में जो आपको ट्राई करते हो और ट्राई करने के बाद भी आती नहीं हो. इट इज़ नॉट पॉसिबल. इफ यू आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, ट्राइंग टू नो दिस, डेफिनेटली इट विल बी वेरी इजी फॉर यू. इफ यू आर ट्राइंग फॉर दिस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. बहुत लोग गड़बड़ कर देते हैं कि फिगर ऑफ स्पीच और पार्ट ऑफ स्पीच में. बहुत बार ये कन्फ्यूज़न होता है कि पार्ट ऑफ स्पीच इज़ डिफरेंट एंड फिगर ऑफ स्पीच इज़ डिफरेंट.
तो बहुत बार मैंने एग्जाम में जब पूछता हूँ तो एग्जाम में ऐसे आंसर आते हैं, व्हाट इज़ अ फिगर ऑफ स्पीच, अगर मैं पूछ लेता हूँ कभी कभी क्वेश्चन, तो वहाँ मुझे आंसर मिलता है कि फिगर ऑफ स्पीच इज़ अ टाइप ऑफ वर्ड्स टू बी कंटेंट इन टू द सेंटेंस। तो ये ऐसा कुछ मुझे मिलता है, तो प्लीज़ डोंट कन्फ्यूज योर सेल्फ। फिगर ऑफ स्पीच एंड द पार्ट ऑफ स्पीच बोथ आर डिफरेंट। फिगर ऑफ स्पीच इज अ डिवाइसेस विच इज़ यूज इन टू द लैंग्वेज। Parts of speech are the parts or what sentence, the noun, pronoun, adjective, adverb, these are the part of speech. So let's start this one. The first one is simile. What is a simile? See, simile is what? Where the simile is the most famous and simple figure of speech, when poet give a quality of one thing to another and try to show the similarity between both. When the poets are using the similarity between the two things, okay, when he is using the as, so as, ऐसा कोई अगर यूज़ किया जाता है तो वो सिमिली होता है। मतलब दो चीज़ों में कोई भी फ़र्क ना करते हुए दोनों को एक जैसा दिखाने की जो पोएट ट्राई करता है उससे हम कहते हैं सिमिली, सिमिलैरिटी बिटवीन द टू थिंग्स। फॉर एग्जाम्पल, आई वंडर्ड लोनली ही इज़ लाइक, और हियर वी आर यूजिंग द लाइक और एज इन दिस वन। It is the same like a metaphor, which we are seeing into the next one. I wandered lonely as a cloud that float on high over vales and hills. तो poet जो है इस line में अपने आप को cloud से compare करता है. Okay, the quality of the cloud is wandering. तो वो wandering को quality अपने आप को देता है. And they showing the similarity between the cloud and himself and showing what the cloud is doing as he is doing the same. Lancho was working like an ox in his farm. Lancho अपने farm में ox की तरह काम करता है, लेकिन वो ox नहीं है। The similarity is what? Ox is hard working and Lancho is hard working. तो simply meaning है कि he was working hard in his farm. I afraid of her sudden appearance in my house as the cat enters slowly. वो इतने धीरे से enter हुई मेरे घर में कि मैं उधर गया। Means what? She was entered like a ghost. That is simply meaning. Similarity between the cat and her entry, arrival into the house. That is the similarity between them. They were thinking like scholars, like which they were not. वो scholars की तरफ सोचने लगे जो कि वो है ही नहीं. तो that is the similarity between the scholars and them thing, these people. This is only just a thinking. Don't try to teach me like my father. Similarity between he and my father. Next one is, the example is given here, my love is like a red rose. This is William Blake's poem, that he is compared his love with the red rose. Next one is alliteration. In alliteration, when the poet use the word which start with the same initial sound and its repetition of the initial sound of the word make the rhythm sound in the sentence, the time is to call is alliteration. Okay. This make the coordinated language to the figurative one. When in the same sentence, poet or writer use the same initial sounds words to compare this one together. तो initial sound के जो कुछ word होते हैं वो एक rhythm बनाते हैं. Big man build a boat. That B B B. That make the alliteration sound. He look like a lion. तो L L L. That's make the sound. That is repetition one. The initial sound is repeating into the words. And they saw some seed to sow. S, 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 S. This, all the S sounds are making the one rhythm and this is alliteration. Okay, the similar, the same sentence also given into the below. Third one is onomatopoeia. Onomatopoeia or onomatopoeia, same pronunciations may be as a regional language you can use them. But specially it is called as a onomatopoeia. So that is what? What is the definition of onomatopoeia? That is when poet use the words in his sentence which indicate the natural or artificial pattern sounds. जब भी कोई natural sounds होता है या artificial sound होता है तो that sound is expressed through the language and this is the onomatopoeia. For example, I can't bear the barking of the dogs at night. The barking of the dog, the barking is showing the one sound. That particular sound is indicating with the word barking and that is the onomatopoeia. For example,
given here, the machine noises, then animal noise, animal names, their particular sounds, impact of the sounds, then sounds of voice, noises, the same are given here. These all are sounds are called as, when we are using such type of words which indicate the sound, there is a onomatopoeia. You have to understand it. The next one is metaphor. The metaphor is like a same simile. Simile or metaphor में दोनों में कोई फर्क नहीं, सिर्फ फर्क इतना है कि simile में हम as or like का इस्तेमाल करते हैं to show the similarity. In metaphor we are not using such type of combinations. We are not using the such type of words. Metaphor is a figure of speech that describe one an object or action in a way that isn't literally true, but helps explain the idea, make a comparison. Most of the time we apply the quality of non-living things to the living things. तो बहुत सारी बार हम non-living thing की ideas जो है वो living thing को apply करते हैं, that is called as a. So then we use the metaphor to show the similarity between the two things. Okay, she is a shining star of our school. Here we are the similarity comparison between the she and the star, shining star. Means what we try to shows that she is like a shining star in our school. Okay, the snow is white blanket. The snow is like a white blanket, but we are not using the like or as in this sentence. So that is what, there is a snow. जो बर्फ वहाँ पे पड़ा है वो एक चादर की तरह है, ब्लैंकेट की तरह है. दैट इज वी आर शोइंग थ्रू दिस वन कंपैरिजन. शो सेम सेंटेंस आर गिवन हियर, ही इज अ शाइनिंग स्टार, हर लॉन्ग हेयर वॉज अ फ्लोइंग गार्डन रिवर, टॉम्स आइज वेयर आइस एज ही स्टार्टेड एट हर, द चिल्ड्रन वेयर फ्लावर्स ग्रोन इन द कॉन्क्रीट गार्डन्स. अब इस सारे सेंटेंस में अगर हम लाइक भी लगा दें तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा. सिर्फ क्या होगा कि अगर लाइक लगा देते हैं तो वो लाइक और एज लगा देते हैं. फॉर एग्जांपल, द स्नो इज वाइट, स्नो इज लाइक वाइट ब्लैंकेट, अगर ये हम यूज़ करते हैं तो ये सिमिले में बदल जाएगा. बदलेगा कुछ नहीं, सिर्फ सिमिले में हो जाएगा और मेटाफर, बोथ आर द सेम. ओके, तो हम उसको सिर्फ लाइक और एज नहीं लगाते इन मेटाफर. ओके, द कंपैरिजन बिटवीन द टू थिंग्स, लिविंग थिंग को नॉन लिविंग थिंग्स स्पेशली हम कंपेयर करते हैं, ध्यान में रखिएगा. द नेक्स्ट वन इज पर्सोनिफिकेशन. पर्सोनिफिकेशन में क्या होता है कि द क्वालिटीज ऑफ लिविंग थिंग्स वी अप्लाई टू द नॉन लिविंग थिंग्स. पर्सन, द नेम हियर इंडिकेट द पर्सन, पर्सन्स नेम, पर्सन्स क्वालिटी वी अप्लाई टू द नॉन पर्सन, मीन्स नॉन लिविंग थिंग्स. Poet apply the living qualities to the non-living things as if they are alive and behaving like animals, which give them a life in his poetical lives. And for example, tree, book, stone, river, tree are started talking in the stories. Most of the stories, especially जो बहुत सारी दंतकथाएँ होती है तो उनमें कोई tree बात करता है, clouds are talking, especially the मेघदूत, जो मेघदूत है और संस्कृत का बहुत बड़ा महाकाव्य, तो इसमें पर्सोनिफिकेशन है. क्लाउड को पर्सोनिफाइड करके वो मैसेज लिखा था, दैट्स वन. तो स्पेशली वी आर दिस थिंग्स आर यू टॉकिंग और एक्टिंग लाइक ए ह्यूमन बींग्स और लिविंग थिंग्स, दैट पोएट इज यूज इन हिज सेंटेंसेस. फॉर एग्जाम्पल, द माउंटेन टॉक विद द पीपल, माउंटेन लोगों से बात करता है. द बुक वॉज प्लेइंग विथ मी, माई हाउस वॉज सो साइलेंट दैट डे, द डोर्स मेड द नॉइज, एंड लास्ट वन इज द पेन स्टार्टेड राइटिंग माई पेपर. तो ये सारी चीज़ें जो माउंटेन, बुक, हाउस, डोर्स, दिज ऑल आर नॉन लिविंग थिंग्स, नॉन ह्यूमन थिंग्स, एंड दे आर बिहेविंग लाइक एनिमेट थिंग्स, बिहेविंग लाइक एनिमल, एनिमल्स एंड द ह्यूमन बींग. दे हैव अप्लाइड द क्वालिटीज ऑफ लिविंग थिंग्स टू द नॉन लिविंग थिंग्स. डू यू रिमेंबर दिस, वी हैव टू बी कंटेंट दैट the things of the qualities of the living things we apply to the non-living things, that is a personification. You have to keep in your mind. Whenever such questions will be there, please don't leave them. Repetition, iske naam mein hi pata chalta hai ki repetition means what, something is repeating in the sentence. Whenever in the sentence one particular word or the particular words phrase or particular sentence or clause is repeating. For example, we can see the definition. Where do we use a particular word repeatedly to make the chemical sound in his political line, poetical line? That time it is called as a repetition.
cheer up a particular word is repeating again and again. अब कहीं ना कहीं वो एक जो वर्ड होता है वो बार बार रिपीट होता है फॉर मेकिंग द स्पेशल टाइप ऑफ रिदम इन द सेंटेंस, दैट इज अ रिपीटेशन. ठीक है, कम कम ओ माय डियर बेबी कम टू मी, दिस इज कम कम कम, दिस मेक वन पर्टिकुलर टाइप ऑफ रिदम, पर्टिकुलर टाइप ऑफ डिवाइस इन दिस सेंटेंस. देयर कम इज रिपीटेटिंग, देयर फॉर देयर इज अ रिपीटेशन. अब रिपीटेशन और अलिटरेशन दोनों में फ़र्क है. रिपीटेशन में वर्ड रिपीट होता है, अलिटरेशन में फर्स्ट लेटर जो होता है, फर्स्ट अल्फाबेट जो होता है, कॉन्सोनेंट साउंड, इट इज रिपीटेटिंग. ये बात ध्यान में रखिएगा. वाटर वाटर एवरीवेयर इज वाटर बट नॉट अ ड्रॉप फॉर ड्रिंक. एंशियंट मैरिनर जो आपने पोएम पढ़ी है तो उसमें से ये सेंटेंस है, अगेन एंड अगेन, अगेन एंड अगेन, ही डिड सेवरल टाइम्स द सेम वर्क. यस यू यस यू आर इंटेलिजेंट, डू यू नो, यहाँ यू जो है बार बार रिपीट हुआ है. इंडिया, ओ माई डियर इंडिया, रियली इंडिया इज ग्रेट. मिलो इज लाइक अ रेड रेड रोज, सॉरी माई लव इज देयर, माई लव इज लाइक अ रेड रेड रोज. तो यहाँ पे बार बार एक वर्ड जो है रिपीट होता जाता है. नेक्स्ट वन इज पैराडॉक्स. तो इन द पैराडॉक्स सिचुएशन, द सिचुएशन और द स्टेटमेंट विथ टू और मोर पार्ट्स दैट सीन स्ट्रेंज और इम्पॉसिबल टुगेदर. ऐसे दो चीज़ें होती है कि जो कभी पॉसिबल नहीं कि एक साथ आए. ओके, दो अपोजिट आइडियाज़ एक साथ यूज की जाती है. आई एम वर्किंग वेरी हार्ड एंड यू आर एन्जॉइंग द लाइफ. अब ये जो सेंटेंस है तो उसमें आई एम वर्किंग हार्ड इज वन कॉन्ट्रेरी आइडिया एंड यू आर एन्जॉइंग द लाइफ, बोथ आर द कॉन्ट्रेरी आइडियाज, तो बोथ कैन नॉट बी कम टुगेदर. तो दैट वी ट्राई टू शो दैम. People live a comfortable life in the city while the villagers are facing the problems. Opposite ideas. Math is difficult than English. All animals are equal but some are more equal. There is also a contrast. I must be cruel to be kind. इसमें kind और cruel both difficult ideas, contrast ideas, and they are used together. Marriage has so many pains, but celibacy has no pleasure. दोनों आइडियाज यहाँ पे यूज हुए हैं, द पेन्स एंड द प्लेजर, बोथ आर मैरिज एंड सेलिबसी, बोथ टू आइडियाज पैराडॉक्सिकली यूज इन टू द सेंटेंस. द नेक्स्ट वन इज एट नंबर एनाफोरा. वॉट इज द एनाफोरा? शो दिस, द रिपीटेशन ऑफ द सेम वर्ड और द फ्रेज एट बिगिनिंग ऑफ द सक्सेसिव क्लॉजेस और वर्सेस. यू मस्ट रिमेंबर दैट इट हैज डिफरेंट क्लॉजेस. There is a difference between the repetition and the anaphora. Okay, in यहाँ पे भी और बहुत सारे confuse हो जाते हैं कि anaphora और repetition दोनों एक जैसे हैं, but in the anaphora we repeat the same type of words, group of words or the phrases into the same sentence. But in repetition we repeat the words 1, 2, 3 times. रिपीटेशन में एक ही वर्ड को रिपीट हो जाता है, बट एनाफोरा में पूरा क्लॉज का क्लॉज रिपीट होता है. फॉर example, Unfortunately, I was on the wrong place, on the wrong time, on the wrong situation, I was wrong. तो यहाँ पे wrong जो है पूरा का पूरा clause लेकर चल रहा है. Wrong situation, wrong place, wrong time, and I was wrong. These are the all clauses. These clauses has a wrong only. Okay, तो wrong word तो है लेकिन उसके साथ साथ एक पूरा clause का clause repeat होता जा रहा है. That is the anaphora. They come, they ask, they took my name, money and they went away. तो इसमें एक बात और भी आपको ध्यान में आएगी कि first one, the particular word is used there only. They, on the initial sound, they started the clauses और एक जो उसको अलग अलग कर दे. I was on the wrong place, ये पहला clause हो गया. On the, I was on the wrong time, ये दूसरा clause हो गया. On the wrong situation, ये तीसरा clause हो गया. और I was wrong, ये चौथा clause हो गया. This is the word is repeating, but completely phrase is repeated. Okay, wrong time, wrong situation, wrong wo. They came, they asked, they took my money and they went away. ये पूरा का पूरा क्लॉज बार बार रिपीट होता है, दैट इज anaphora. तो रिपीटेशन में उसमें कोई गलत मत कीजिएगा. Mother is the first teacher. Mother is up from the God. Mother is everything. अब ये जो सेंटेंस है उसमें मदर जो है वो स्टार्ट होती है हर सेंटेंस में और क्लास पूरा का पूरा रिपीट होता जाता है मदर के साथ. यहाँ पे होता है कि रिपीटेशन में वर्ड जो होता है कहीं ना कहीं रिपीट होता है, 2-3 बार रिपीट हो जाता है, बीच में कहीं भी हो सकता है, बट स्पेशली एनाफोरा इन द इनिशियल प्लेस द वर्ड स्टार्ट द क्लॉज.
ये भी आपको याद रखना होगा. शी टोल्ड मी दैट शी वॉन्टेड सम मनी फ्रॉम मी. शी टोल्ड मी ये पहला हुआ और शी वॉन्टेड. तो स्पेशली जब हम डायरेक्ट स्पीच का इनडायरेक्ट स्पीच करते हैं तो वहाँ पे भी इसको इस्तेमाल हो जाता है. यू आर राइट टू थिंक ऑन द राइट मोमेंट राइट थिंग. दिस आर द एग्जाम्पल्स यू कैन यूज. तो एंटीथेसिस इज अगेन अ नेक्स्ट वन. वॉट इज एंटीथेसिस? वेन वी आर जस्ट अ पोजिशन ऑफ द कॉन्ट्ररी आइडियाज यूज ऑन द बैलेंस फ्रेज. वी यूज टू अपोजिट आइडियाज टुगेदर एंड ट्राई टू एक्सप्लेन दम सिंगल थाट. दो अपोजिट आइडियाज होती है लेकिन उनको एक दिखाने की कोशिश करते हैं. ये बिल्कुल अपोजिट आइडियाज होती है. पैराडॉक्स से बिल्कुल अलग है. पैराडॉक्स से अलग होता है. मैन प्रपोजेस गॉड डिस्पोजेस. दोनों आइडिया अपोजिट है लेकिन वो एक ही जैसे हैं. दोनों को एक साथ जोड़ने की भी कोशिश है. लव इज एन आइडियल थिंग. मैरिज इज अ रियल थिंग. दोनों चीज़ें लेकिन सेंटेंस एक ही है और बताना एक ही चाहता है तो अलग अलग बिल्कुल नहीं है. दैट्स ऑन पैराडॉक्स में और एंटीथेसिस में ये फ़र्क है कि पैराडॉक्स में दोनों चीज़ें बिल्कुल अपोजिट होती है, अलग अलग होती है. इसमें दोनों चीज़ें एक जैसे दिखाई जाती हैं. और इज अ ह्यूमन बींग एंड फॉरगिव इज द डिवाइन. ये ह्यूमन में भी दोनों क्वालिटीज़ होती है. ओके ये क्वालिटीज़ एक ही जगह होती है. दोनों में ही बिल्कुल अपोजिट आ रहे होते लेकिन एक साथ दिखाने की ट्रायल होती है. लाइक लास्ट गिव एवरी मैन द ईयर बट फ्यू द वॉइस. हर किसी की बात सुनो लेकिन सबको जवाब मत दो. कुछ लोगों के पास ही अपनी बातें बताओ. ये विलियम शेक्सपियर का बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है. द नेक्स्ट वन इज 10 नंबर एपोस्ट्रॉफी. एपोस्ट्रॉफी हैज यूजिंग द डायरेक्टली एड्रेसिंग टू द नॉन एग्जिस्ट पर्सन और एनिमेट द थिंग्स. किसी एक इंसान अगर वो एग्जिस्ट नहीं है, इन एनिमेट थिंग्स है, तो उसको हम एड्रेस करते हैं. फॉर एग्जाम्पल द रिवर, किसको एड्रेस करते हैं तो दैट वी आर यूजिंग दिस वन. ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हाउ आई वंडर व्हाट यू वांट. तो किसी एक नॉन ओ होली नाइट द इनकम स्वीट डेथ एंड राइड मी ऑफ दिस ग्रीफ. तो हम जो है किसी एक को वो आइडियाज़ एक्सप्लेन करते हैं, किसी को वो एड्रेस करते हैं. वी आर नॉट एक्सेप्टिंग द सेम थिंग्स. वी आर एड्रेसिंग अवर थॉट्स टू द नॉन लिविंग थिंग. जो कोई चीज़ वहाँ पे है नहीं और एग्जिस्टिंग है तो कोई पर्सन है जो एग्जिस्ट नहीं है. पुराने इसमें हिस्ट्री का कोई इंसान होगा तो उसको हम एड्रेस करते हैं. बट इन एनिमेट थिंग्स स्पेशली हमारे साथ होती है. मैक्सिमम टाइम वी आर यूजिंग द इन एनिमेट थिंग्स इन द पोएटिक लाइन्स. देन कम स्वीट डेथ एंड राइड मी ओवर द ग्रीफ. तो ये स्वीट डेथ नाइट, इसके लिए हम पोइट वो जो उसको एड्रेस कर रहा है. ओ पार्डन मी द ब्लीडिंग पीस ऑफ अर्थ. अर्थ के लिए वो उसके एड्रेस कर रहा है. रोल ऑन द डीप एंड डार्क ब्लू ओशन. रोल ओशन को एड्रेस कर रहा है, बात कर रहा है. ये होता है एपोस्ट्रॉफी. एपोस्ट्रॉफी मीन्स नॉट यूज ऑफ एपोस्ट्रॉफी एस और एपोस्ट्रॉफी साइन. एपोस्ट्रॉफी इज वॉट वी आर एड्रेसिंग और टॉकिंग विद द नॉन लिविंग थिंग लाइक ए ह्यूमन बींग. ओके पर्सोनिफिकेशन में क्वालिटीज देते हैं. एपोस्ट्रॉफी सीधी बात की जाती है और सामने वाली चीज़ हमसे बात कर रही है ऐसा हम दिखाते हैं. ठीक है तो वहाँ पे भी आप गड़बड़ मत कीजिएगा. 11 नंबर इज एसोनेंस. एसोनेंस इज वॉट वेन वी आर. ये एलिट्रेशन जैसा ही है लेकिन एलिट्रेशन में फर्स्ट साउंड जो है वो रिपीट होता है. एसोनेंस में सिर्फ वॉवल साउंड जो है बीच वाले जो सिलेबस हैं वो सिलेबस चेंज रिपीट होते हैं. ओके इनिशियल तीन सिलेबस होते हैं. एक इनिशियल साउंड में होता है. राइमिंग स्कीम आपने पढ़ी होगी, आपको राइमिंग स्कीम अच्छे से पता है. तो राइमिंग स्कीम क्या होती है कि एक लास्ट साइड में होती है, मीन्स ऑन द इनिशियल साइड में होती है, एंडिंग साइड में होती है और मिडल में होती है. तो यहाँ पे एसोनेंस में मिडल साइड की जो राइमिंग स्कीम है उसको हम कैच करते हैं. फॉर एग्जाम्पल द फर्स्ट सेंटेंस इट्स हॉट एंड इट्स मोनोटोनस. तो इसमें ओ जो साउंड है बीच वाला, तो ओ जो साउंड है दैट ओ साउंड इज रिपीटेटिंग अगेन एंड अगेन. दैट इज कॉल्ड एज अ असोनेंस. रिपीटिंग अ वॉवल साउंड ओनली. द क्रम्बलिंग थंडर ऑफ ईयर्स. यहाँ पे यू जो है वो बार बार रिपीट हुआ है. दैट इज इफ आई ब्लीड व्हेन आई स्पीक इट्स बिकॉज आई जस्ट गॉट फ्लीस्ड. इसमें बीट ब्लीड स्पीक फ्लीस्ड ये बीच का जो राइमिंग स्कीम है इन मिडल दैट इज रिपीटेटिंग. दैट इज असोनेंस फिगर ऑफ स्पीच. तो अगर आपको कुछ ना मिले तो इसको जरूर देखिएगा. इट बीट एज इट स्वीप एज इट क्लीन. बीट स्वीप एंड क्लीन तीनों का जो उच्चारण है चाहे वहाँ पे ई ए है बट द प्रोनाउंसिएशन इज द सेम ई ई. दैट इज असोनेंस. ओके नेक्स्ट वन इज शियास्मस. शियास्मस इज वेरी इंपॉर्टेंट. समटाइम इट इज़ वेरी डिफिकल्ट वन टू अंडरस्टैंड.
a verbal pattern in which the second half of the expression is balanced against the first and the part of revise. इसमें एक डिपेंडेंट सेंटेंस होता है, दूसरा इंडिपेंडेंट सेंटेंस होता है. ये भी ध्यान में रखना है कि जिसमें एक पार्ट जो है वो इंपॉर्टेंट है और दूसरा पार्ट उसके ऊपर डिपेंड करता है. ओके, एक क्लॉज अगर निकाल लिया जाए तो दूसरे क्लॉज का मीनिंग नहीं बचेगा. फॉर एग्जाम्पल, लेट अस नेवर नेगोशिएट आउट ऑफ फियर बट लेट अस नेवर फियर टू नेगोशिएट. तो पहला पार्ट तो है लेकिन दूसरा पार्ट उसको ही सपोर्ट करता है, अलग नहीं बनाता है. अगर हम नेगोशिएट की फियर को निकाल देते हैं, निकाल देनी चाहिए, लेकिन फियर नहीं निकाल, नेगोशिएशन नहीं निकालना चाहिए, फियर नहीं निकालनी चाहिए. इट्स वॉट, लेट अस नेवर नेगोशिएट ऑफ फियर, डरने से बिल्कुल भी नेगोशिएट नहीं करना है, लेकिन वो जो फीलिंग है वो फीलिंग भी जाननी चाहिए. नेक्स्ट एग्जाम्पल इज देयर, वी शेप अवर बिल्डिंग्स एंड फॉरवर्ड द बिल्डिंग शेपर्स. हमने पहले बिल्डिंग को बनाया रहने के लिए लेकिन बिल्डिंग ने हमें बाद में बनाया, अलग अलग कर दिया. हमने बिल्डिंग को अलग अलग किया, डेवलप किया और बाद में उस बिल्डिंग ने ही हमको बना दिया. वी मेड द आर्टिफिशियल थिंग्स एंड दिस थिंग्स मेड अस आर्टिफिशियल, दैट इज वन. वी वेयर इलेक्टेड टू चेंज वॉशिंगटन एंड वी लेट वॉशिंगटन चेंजेस. पहले तो हमने वॉशिंगटन को चेंज किया लेकिन बाद में वॉशिंगटन ने ही हमको चेंज करना शुरू कर दिया. और सिंपली ये सेंटेंस मैं सबके एग्जाम्पल का ही बताऊँगा, एक्सपीरियंस वाला है. स्कूल वॉन्ट्स टू चेंज द स्टूडेंट बट स्टूडेंट्स चेंज द स्कूल एट द लास्ट. हम बच्चों को चेंज करना चाहते हैं, बाद में बच्चे हमको चेंज करके चले जाते हैं. दिस इज रियलिटी. मनी इज नॉट अ गॉड बट द गॉड इज, इट इज़ नॉट लेस देन गॉड. मनी गॉड नहीं लेकिन वो गॉड से बिल्कुल कम भी नहीं है. तो दैट इज अ क्सियास्मस. तो इसमें ध्यान में रखना है कि एक सेंटेंस दूसरे सेंटेंस को सपोर्ट करता है और दोनों एक दूसरे के ऊपर एक टाइप का मिरर टाइप क्वेश्चंस होते हैं, मिरर होते हैं एक दूसरे के सामने. नेक्स्ट वन इज, दैट इज इफेमिज्म. ये स्पेशली 15th, 16th, 17th century में इसका ज़्यादा प्रभाव था. तो स्पेशली कोई वर्ड ऐसे होते हैं जो हम डायरेक्टली नहीं बोल पाते और सीधे सीधे बोलना थोड़ा सा मैनरिज्म की अगेंस्ट लगता है थोड़ा सा. तो कुछ वर्ड्स को हम अलग तरीके से बोलने की कोशिश करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, कोई डेथ हो गई किसी की तो पास्ट अवे इंस्टेड ऑफ डाइट. मरने के बजाय हम कहते हैं कि ही इज़ पास्ट अवे, ही इज़ नॉट नो मोर. डियरली डिपार्टेड इंस्टेड ऑफ डाइट, डियरली डिपार्टेड ये वर्ड हम डाइट के अगेंस्ट यूज़ करते हैं. जेनोसाइड अगर होता है तो इथनिक क्लीनिंग इंस्टेड कहते हैं. नेगेटिव पेशेंट आउटकम, नेगेटिव पेशेंट आउटकम मीन्स अ डेड. सिंपली द डॉक्टर्स यूज वन सिंपल वर्ड, आई एम सॉरी. ये आई एम सॉरी इज वर्ड इज वॉट, कि पेशेंट इज नो मोर. ये जो वर्ड होते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई लेडी अगर प्रेगनेंट हो तो वी आर नॉट यूजिंग द प्रेगनेंट, वी से दैट शी इज हैविंग द चाइल्ड और शी इज गोइंग टू मदर. प्रेगनेंसी टर्मिनेशन अगर होता है तो सॉरी एबॉर्शन अगर होता है तो उसको हम प्रेगनेंसी टर्मिनेशन कहते हैं. दिस आर वर्ड्स स्पेशली वो जैसे एक्सीडेंट हुआ डेथ से तो वी कहते हैं कोलेट्रल डैमेज. कोलेट्रल डैमेज मीन्स इज डेथ विद एक्सीडेंट, बाय एक्सीडेंट. तो दिस वर्ड्स वी आर यूजिंग इंस्टेड ऑफ और रियल वर्ड्स. नेक्स्ट वन इज हाइपरबोल. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. हाइपरबोल मीन्स वॉट, वेन वी यूज द आइडिया मोर देन रियलिटी. जो रियलिटी में बिल्कुल भी ऐसे नहीं हो सकती, दिस आइडिया वी आर यूजिंग विद द हेल्प ऑफ हाइपरबोल. फॉर एग्जाम्पल, आई हैव टोल्ड यू टू क्लीन योर रूम अ मिलियन टाइम्स. अ मिलियन टाइम्स रूम क्लीन नहीं हो सकता, दैट इज अ हाइपरबोल. जो चीज़ें हम रियलिटी में नहीं देख सकते वो रियलिटी में नहीं होती है, दैट इज़ अ हाइपरबोल. पोएट और द स्पीकर यूज वेरी हाई एग्जैगरेटेड लैंग्वेज टू डिस्क्राइब द वेरी सिंपल थिंग्स. इट इज जस्ट टू हाइटन द थिंग्स. छोटी से छोटी बात बड़ी करके बताना. जैसे मैंने 9th standard में एक लेसन अभी पढ़ा ईश्वरन नाम का, ईश्वरन द स्टोरी टेलर. दैट स्टोरी इज कम्प्लीटली एग्जाम्पल ऑफ हाइपरबोल. तो वो छोटा होता है एंड ही इज कंट्रोलिंग द एलिफेंट, दैट इज अ हाइपरबोल. आई हैव टोल्ड यू क्लीन, सॉरी, इट वॉज सो कोल्ड आई सॉ पोलर बियर वियरिंग अ हैट एंड जैकेट. ये कभी हो नहीं सकता, इतनी गर्मी है, इतनी ठंडी वहाँ पर है कि एक पोलर बियर जो कभी ठंडी से डरता नहीं है, जिसको कोई ज़रूरत नहीं, वो जैकेट और हैट पहन के बेचारा घूम रहा है. आई एम सो हंग्री आई कुड ईट अ हॉर्स. मैं इतना भूखा हूँ कि घोड़ा तक खा जाऊँ, इतना भूखा हूँ मैं. इतना कभी होगा नहीं, पॉसिबल ही नहीं. आई हैव मिलियन थिंग्स टू डू टूडे. आज बहुत लाखों चीज़ें मेरे पास करने के लिए. ऐसा कोई नहीं है किसके पास नहीं होता. नेक्स्ट वन इज आयरनी. अब आयरनी में होता है कि समथिंग विच शोज वे ऑफ स्पीकिंग दैट शोज यू आर जोकिंग और दैट यू मीन टू अपोजिट ऑफ व्हाट यू से. जो आप कहना चाहते हो उसका कुछ अपोजिट मीनिंग होता है.
ओके रेगुलरली वी यूज़ दिस सेंटेंस एज अ कॉमेंट. किसी के ऊपर कॉमेंट मारना है, किसी के ऊपर कुछ टॉन्ट मारना है, तो स्पेशली ये यूज़ करते हैं हम आयरनिंग. अ फायर स्टेशन बर्न डाउन. फायर स्टेशन बर्न डाउन मतलब क्या, कि वो सब के सब गायब हो गए, कोई है ही नहीं वहाँ पे. अ मैरिज काउंसलर फाइल फॉर डाइवर्स. जो मैरिज काउंसलर है वो बेचारे डाइवर्स के लिए ये कर रहे हैं. तो शोइंग द कॉमेंट ऑन दैट पर्सन, कॉमेंट ऑन द थिंग्स. स्पेशली पुलिस स्टेशन गेट रॉब्ड. पुलिस स्टेशन चोरी हो गया, मतलब क्या हो गया कि पुलिस में कोई है ही नहीं, उधर कहाँ गया, चोरी हो गया. दैट इज़ वॉ स्पेशली इन फैमिलीज द टॉन्ट वी आर यूजिंग फॉर ईच अदर्स. दैट इज सिंपल एग्जाम्पल ऑफ द आयरनीज. वी आर टॉकिंग टू समवन, वी आर सेइंग टू समवन, बट एग्जैक्टली वी वॉन्ट टू से समवन. किसी को हम कहते हैं लेकिन वो कहने की जो होती है किसी और को कहना होता है. और वे स्पेशली बहुत ज़्यादा आयरनी यूज़ होती है. यू नो वेर पायलट हैज़ अ फियर ऑफ हाइट्स. ऐसा होगा नहीं कभी. तो नेक्स्ट वन इज लाइटोट्स. लाइटोट्स इज एग्जाम्पल यूज ऑफ द नेगेटिव स्टेटमेंट इन ऑर्डर टू एम्फसाइज द पॉजिटिव मीनिंग. एग्जाम्पल दैट आई नोट इन कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ मनी. अ नॉट कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ मनी, इतने पैसे तो है नहीं. मीन्स वॉट, एग्जाम्पल से देखेंगे कि लाइटवुड की ये होता है कि नेगेटिव स्टेटमेंट होता है लेकिन उसका मीनिंग बिल्कुल पॉजिटिव होता है. ओके पॉजिटिव मीनिंग और नेगेटिव सेंटेंस. इट वॉजेंट अ टेरिबल ट्रिप. इट वॉजेंट अ टेरिबल ट्रिप, इट वॉज अ नाइस ट्रिप. ये कहना चाहते हैं शी इज़ नॉट अनकाइंड. मीन्स वॉट, शी इज अनकाइंड, शी इज़ काइंड. ओके दे आरंट अनहैप्पी विथ द प्रेजेंटेशन. वो प्रेजेंटेशन से अनहैप्पी नहीं है. मतलब क्या, दे आर हैप्पी. द एग्जाम द रियल मीनिंग इज वॉट, दे आर हैप्पी. Not too shabby. Miss what? Should be good. The two concepts are not unlike each other. दो concept एक दूसरे से अलग नहीं हो सकती. Miss what? अलग अलग नहीं हो सकती. लेकिन miss what? They are same. She is no spring chicken. Miss she is. Okay. What we example, we are telling to the positive one, but the negative meaning. Sorry, positive meaning and negative sentence. 17 number is a metonymy. Metonymy is a figure of speech that replaces the name of the thing with the name of the something else with which it is closely associated. ऐसी चीज़ को वो refer करते हैं, चीज name is a changing on the place and it echoes the example. For example, associate with this the same name. For example, the pain is a mightier than the sword. This is a दोनों चीज़ें अलग अलग है. Actually, we want what writers are more powerful than the army. They're more important from the army. The warriors are not important than the writers. That we want to tell this with this example. For example, yeah, England decided to keep check on the immigrations. So England ne change kiya. मतलब ऐसा कानून बनाया कि सारे जो immigrations हैं वो सारे check करने. Means what? England is refer here the England government. इंग्लैंड के गवर्नमेंट के लिए ये इंग्लैंड वर्ड यूज हुआ है. फॉर एग्जाम्पल द इंडियन टीम हैज़ वन द मैच, सॉरी इंडिया वन द मैच. तो इंडिया इज फॉर इंडियन टीम, क्रिकेट टीम. दैट वी आर यूजिंग फॉर क्रिकेट टीम इंडिया ओनली. दिस इज अ मेटोनिमी. फॉर एग्जाम्पल अगेन द ओवल ऑफिस वॉज बिजी इन वर्क. ओवल ऑफिस इज अ मेटोनिमी, जस्ट स्टैंड फॉर द पीपल हु वर्क इन द ऑफिस. लेट मी गिव यू अ हैंड. स्कूल इज For example, again, the school is going to start. The school is going to start means what? The teaching is going to start. So, teaching के लिए जो word है, that is a school. We are using the different word. Next one is 18 number oxymoron. A phrase that combine two words that seem to be the opposite to each other. दो ऐसी चीज़ें जो एक दूसरे से बिल्कुल अलग अलग हैं और एक साथ जुड़ी हुई हैं. लेकिन अलग अलग करेंगे तो उसका मीनिंग नहीं निकलेगा, और एक साथ है तो उसका अलग मीनिंग है. That is oxymoron. ओके अपोजिट टू वर्ड्स टुगेदर. दोनों वर्ड्स एक साथ यूज हुए, ये ध्यान में रखना है. सेंटेंस नहीं तो वर्ड्स. 70s वॉज द ईयर ऑफ द फ्री लव. लव इज नॉट अ फ्री ऑलवेज, लव इज अ बॉन्डेड. दो जो लोग होते हैं वो बॉन्ड होते उसमें, तो फ्री नहीं हो सकता. अनबायस ओपिनियन, तो ओपिनियन कभी अनबायस नहीं हो सकता, वो बायस ही होगा. अगर कोई चीज़ मुझे अच्छी लगती तो किसी और को बुरी लग सकती, तो अनबायस ओपिनियन नहीं होगा. दैट इज अनबायस इज डिफरेंट एंड ओपिनियन इज डिफरेंट. कॉन्स्टेंट वेरिएबल. कॉन्स्टेंट इज अ कॉन्स्टेंट, वेरिएबल इज अ चेंजिंग. तो एक चेंज होने वाला है, कॉन्स्टेंट जो है वो कॉन्स्टेंट रहेगा. तो दोनों अपोजिट वर्ड बट स्टिल हैविंग द सेम मीनिंग ऑफ वन पर्टिकुलर मीनिंग इन दिस वन. एंडलेस अर्स. एंडलेस अर्स, अर्स आर एंडिंग. एक दो तीन चार अर्स में एंडिंग हो ही जाएगा. तो एंडलेस अर्स मीन्स कंटिन्यूसली अर्स. दैट्स हैविंग द ट्रेजिक कॉमेडी. अगेन द ट्रेजिक कॉमेडी इज हैविंग द टू डिफरेंट वर्ड्स, अपोजिट वर्ड्स एंड यूज इन टू टूगेदर. नेक्स्ट वन इज
synecdoche. Synecdoche is referred to the particular one word that shows something different, idea, complete following idea hoti hai. Figure of speech which a part made represent to the whole or vice versa the following ideas. Ek chota sa part us puri cheez ko represent karta hai. For example, 10 hands here, 10 hairs indicate. Yahan pe example hai, 10 hairs work day and night. 10 sir din raat kaam karte the, means what the 10 people were working day and night. That is showing that representing the people. Boots on the ground. Boots on the ground be soldiers. Boots are represent here the soldiers. New wheels refers to the cars. Car, new car. Ask for a hand. Help. Okay. Ask for a hand. Jo haath ke liye mangte to that is for the marriage. Suits. It is referring to the business people. Plastic can refer to the credit card. Plastic money. The plastic money is what the plastic, not money. But this plastic is showing the money for all. Okay. Means कोई भी एक चीज़ होती है तो that 15 hands, 7 hands, ये जो अगर मैं represent करूँगा 7 hands, 8 hand represent to the 4 people. That represent simple eye, simple thing is one part is represent to the whole one. Okay, remember this one. And last one is here, the pun. What is a pun? The amusing use of a word that can had two meanings or different words that sound the same. कुछ अलग अलग दो वर्ड होते हैं, दोनों का बिल्कुल मीनिंग एक जैसा, प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल एक जैसा होता है, लेकिन दोनों का मीनिंग अलग अलग होता है उस टाइम में. सेम वर्ड भी हो सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, टाइम फ्लाइज लाइक एन आरो, फ्रूट फ्लाइज लाइक ए बनाना. यहाँ पर लाइक जो वर्ड है वो दोनों तरफ अलग अलग, फ्लाइज जो वर्ड है वो दोनों अलग अलग तरीके से यूज़ हुआ है. ओके, टाइम फ्लाइज लाइक एरो मतलब यहाँ से निकल जाता है, पास हो जाता है. बढ़िया, फ्रूट्स फ्लाइज लाइक बनाना, जो फ्रूट जो है वो जा रहे हैं, बनाना जैसे फ्रूट जो है वहाँ से निकलते जा रहे हैं. दे आर एक्सपोर्टिंग. हैंगिंग इज टू गुड फॉर मैन हु मेक्स पंस, ही शुड बी ड्रॉन एंड कोटेड. अब इसमें क्या होता है कि दोनों चीज़, हैंगिंग जो वर्ड है वो दोनों को यूज़ किया गया. ठीक है, लोगों को बना के रखते हैं, बट ऐसे लोगों को ड्रॉन करना चाहिए. यहाँ पे मीनिंग बिल्कुल अलग है. ड्रॉन करना चाहिए मतलब वो डुबा के रखते हैं, पानी में नहीं डुबा के रखते हैं. दे आर उनके जो आइडियाज़ हैं, उनके जो पोएटिक लाइन है उसमें वो कैच करके रखते हैं लिसनर को. डिनाइल एंड जस्ट अ रिवर इन इजिप्ट. डैनियल एंड जस्ट अ रिवर इन द इजिप्ट. डैनियल ये सिर्फ रिवर का नाम नहीं है इजिप्ट में, मिस और समथिंग इज देयर. एथिज्म इज अ नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन. ये कहने का मतलब कुछ और है लेकिन कहना कुछ और जाता है, दैट इज अ पन. ओके, श्लेष अलंकार जिसे हिंदी में या मराठी में कहा जाता है, और लैंग्वेज में स्पेशली इंडिया में श्लेष अलंकार होता है. कहने की चीज़ कुछ और है लेकिन कहना कुछ और चाहते हैं, दैट इज अमेजिंग वर्ड्स होते हैं. द सेइंग वर्ड समथिंग डिफरेंट एंड द मीनिंग ऑफ द वर्ड इज समथिंग डिफरेंट. एथिज्म इज अ नॉन प्रॉफिट इंस्टीट्यूशन. जो एथिज्म है उसमें प्रॉफिट नहीं है. इफ़ यू आर पैसिमिस्टिक, इफ यू आर non-atheism, non-atheist, then you have the profit. You are getting something from as a money from the society. So it's better. अगर आप atheism मानते हो, आप भगवान को नहीं मानते हो, तो आपको कुछ मिलने वाला नहीं है. That is shown by the George Carlin, not my thought. So please, the pun is a figure of speech which show having the word something different and the meaning is something different. So thank you. This, I think you understand this one and this is very important for you. आई होप कि आपको ये सारे समझ में आए होंगे. रिवाइज में वही मैंने वापस से रिवाइज किए, बट हैविंग द सेम सम डिफरेंट आइडिया. तो इट्स वेरी वन इम्पॉर्टेंट यू लर्न दिस ऑल. एंड हैविंग एनी प्रॉब्लम सो प्लीज़ आस्क टू मी और एनी कॉमेंट ऑन द कॉमेंट बॉक्स. इफ देर एन इज एनी आइडिया फॉर यू फॉर द नेक्स्ट अगेन वॉट शुड बी रिवाइज एंड वॉट शुड बी अगेन टू एग्जाम्पल. आई ट्राइड टू माई बेस्ट टू एक्सप्लेन देम ऑल. इफ एनी प्रॉब्लम सो प्लीज़ कॉन्टेक्ट टू मी. दैट इज bye bye. Thank you all of you, and if you are not subscribed still, please subscribe and like the video. Bye bye, take care all of you. Bye.